आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप ट्रेन से ट्रैवल करते हो, अगर आप ट्रेन से एक स्टेट से दूसरे स्टेट या फिर अदर जगह जाते हो ना, तो आप उससे ट्रैवल तो करते हो, बट आपको कुछ बातों का ध्यान रखने के लिए मैंने ऊपर में पहले आई बटन पे वो वीडियो डाल दिया है। वो वीडियो अगर आप नहीं देखे हो तो वो वीडियो सबसे पहले आप उस वो जाकर देखो। उसके बाद मैं आपको इस वीडियो में क्या आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप ट्रेन से जब ट्रैवल करते हो ना, तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। अगर वो आपका ट्रेन है वो किस टाइम को चलेगा नहीं चलेगा वो भी आपको देखना है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मैंने आपका एक ट्रेन मुजफ्फरपुर से हावड़ा जो एक ट्रेन जाता है, उस कितना ट्रेन जाता है और किस टाइमिंग को जाता है और उस कौन कौन सा जो स्टेशन है उस कौन कौन सा स्टेशन पे अब वो ट्रेन रुकता है, कितना देर रुकता है, वो सब आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आपको इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो कौन सा ट्रेन है और कितना देर कौन सा स्टेशन पे रुकता है नहीं रुकता है। आज की इस वीडियो में सारा आपको डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने आपको इस वीडियो में क्या बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप फर्स्ट बार इस चैनल पे विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ साथ बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लो। तो चलिए बिना समय देरी किए आप वीडियो को हम यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने एक ऐप है, वो ऐप है वेयर इज माई ट्रेन। अगर वो ऐप आपको नहीं मिलेगा तो वो आप प्ले स्टोर पे ये ऐप आसानी से मिल जाता है। वो आप इस ऐप को सबसे पहले आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद हो सकता है जब आप फर्स्ट बार ओपन करो तो आपको कुछ परमिशन मांगो, वो आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। डोंट वेरी, ठीक है। उसके बाद ये जो ऐप है ना वो इंडियन रेलवे की तरफ से और ये बिल्कुल सेफ ऐप है, ठीक है। वो मैं आपको बता रहा हूँ। वो उसके बाद अब ये ऐप का ये ओपन करना है, जो कि आप साइड में स्क्रीन पे देख सकते हो। ओपन करने के बाद आपको फॉर एग्जांपल मैंने बताया मुजफ्फरपुर से हावड़ा के लिए कौन ट्रेन जाता है, किस टाइमिंग को जाता है और किस टाइमिंग पे वो ट्रेन खुलने का समय है, उस टाइमिंग पे पहुंचने का समय है। अगर वो लेट है तो कितना लेट है, वो सारा इस वीडियो में आप जान जाओगे, ठीक है। तो ये सब आपको जानने के लिए आप वीडियो को शुरू से एंड तक देखो। जैसे कि साइड में आप देख सकते हो, फॉर एग्जांपल मैंने मारा यहाँ से मुजफ्फरपुर जंक्शन से मुझे जाना है कहाँ पे, हावड़ा, ठीक है। जो कि साइड में देख सकते हो मैंने यहाँ पे लिख दिया। लिखने के बाद मैंने यहाँ से सर्च किया। सर्च करने के बाद जो कि आप देख सकते हो यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए इतना सारा ट्रेन जाता है, जो कि साइड में स्क्रीन पे देख सकते हो। और ये ट्रेन जाता है किस टाइमिंग को जाता है, जो कि साइड में यहाँ पे टाइमिंग भी लिखा हुआ है। इस टाइमिंग को जाता है और इस टाइमिंग पे आपका छोड़ देगा, ठीक है। और इस टाइमिंग पे खुलने का टाइमिंग है, इस टाइमिंग पे ये आपका जो कि ये दो यहाँ पे देख सकते हो इतना सारा ट्रेन जाता है। किस कौन सा डेट का जाता है, कौन सा दिन जो होता है ना, संडे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, वो सारा यहाँ पे लिस्ट दिखा रहा है। बट कुछ ऐसा है ट्रेन है ना जो पर डे जाता है, कुछ ऐसा ट्रेन है ना जैसे ये ट्रेन है पर डे जाता है। देखिए साइड में देख सकते हो डेली रनिंग करके लिखा हुआ है। और कुछ ऐसा ट्रेन है ना जैसे कि आप साइड में देख सकते हो, मैंने आपको हाईलाइट करके बता रहा हूँ। और ये ट्रेन है डेली नहीं जाता है, क्योंकि आप ये ट्रेन आपको पहले चेक करना पड़ेगा। अगर डेली जाता है तो ठीक है, डेली नहीं जाता है, डेली जाएगा तो कुछ इस प्रकार से रहेगा, डेली नहीं जाएगा तो ये कुछ ऐसा रहेगा, जो कि आपको चेक करना पड़ेगा। डेली जाएगा तो ये कुछ ऐसा रहेगा, डेली नहीं जाएगा तो कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। तो ये आपको जाता है या नहीं जाता है, आपको इसके ऊपर में सबसे पहले क्लिक करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं ये मिथिला एक्सप्रेस है और इसके ऊपर में मैंने क्लिक किया, जो कि इसका टाइमिंग चलने का टाइमिंग देख सकते हो और वहाँ पे छोड़ने का टाइमिंग इतना बजे, जो कि आप देख सकते हो, ठीक है। और ये जो ट्रेन है ना वो कितना देर लेट है, कहाँ पे ट्रेन है नहीं है, जो कि साइड में देख सकते हो। ये अभी यहाँ पे करंट में अभी यहाँ पे ट्रेन है। और ये ट्रेन है ना इस टाइम इस जो अगर लेट होगा तो कितना देर लेट होगा, नहीं लेट होगा, जो कि साइड में देख सकते हो ये रेड में दिखाएगा। आपको पता नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ, कितना देर लेट है नहीं लेट है ये आपको रेड में शो करेगा, ठीक है। अगर पहले छोड़ दिया तो ठीक है, ये टाइमिंग के अनुसार से आपको दिखाई देगा। जैसे कि एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन अगर 1 मिनट भी लेट होगा तो आपको रेड में ही शो करेगा, 2 मिनट लेट होगा तो रेड में ही शो, कुछ भी आपको लेट होगा तो आपको रेड में ही शो करेगा। अगर
रेड में जो आपका रेड में शो नहीं कर रहा है तो वो आपको टाइमिंग के अकॉर्डिंग वो चल रहा है, ठीक है। बट ये कुछ ऐसा ट्रेन है जो टाइमिंग बाय टू टाइमिंग छोड़ता है, कुछ ऐसा ट्रेन है जो टाइमिंग बाय टाइमिंग नहीं, कुछ टाइमिंग आपको छोड़ देगा, कुछ ऐसा भी ट्रेन होता है, ठीक है। तो आपको वो सब चेक कर लेना है, तब आपको ट्रेवल करना है कि हाँ ये टाइमिंग, ये ट्रेन है, ये इतना बजे वहाँ पे स्टॉप हो जाएगा, इतना बजे आपको वहाँ पे, अगर इस स्टेशन से उस स्टेशन पे जाते हो, फिर उस स्टेशन से आपको दूसरा स्टेशन पे जाना है, तो आपको बाद में पता चलेगा कि वो ट्रेन है, वो इस स्टेशन पे पहुँचने से पहले वो ट्रेन निकल गया। तो आपको पहले, सबसे पहले आपको ये सब जान लेना है, उसके बाद आप ट्रैवल करो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये सब आपको जानना ज़रूरी है। जो कि देख सकते हो इस स्टेशन से इस स्टेशन पे जाने के लिए आपका इतना जो है ना, किसी स्टेशन पे 2 मिनट का समय रुकने का होता है, किसी स्टेशन पे 5 मिनट का समय, किसी स्टेशन पे 10 मिनट का समय होता है रुकने के लिए। भाई वो स्टेशन के अकॉर्डिंग रहता है, अगर उसका सिग्नल जल्दी मिल गया तो वो जल्दी चला जाता है, ठीक है। तो ये सब आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा ट्रेन है, कितना टाइमिंग को चलेगा, नहीं चलेगा। अगर इसका और डिटेल में आपको समझ में नहीं आया तो इसके ऊपर में अगर आप कमेंट करके बताओगे तो इसका मैंने और आपको डिटेल में आपको समझाने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो